घर का लड़का है पर हकलाता है। मुंह पर दाग चेचक और पान चबाता है। पान चबाता है जब थोड़ी पी कर आता है। पान चबाता है जब थोड़ी पी कर आता है। पीता है जब जुए में वो हार के आता है। ताश भी रोज कहाँ बस कभी कभी ही होती है। अच्छा डाका पड़े कभी तो रम्मी होती है। रोज कहाँ ऐसा होता है डाके पड़ते हैं। हाँ, आधे दिन तो बेचारे के जेल में कटते हैं। सुन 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 लड़के में क्या गुण, सुन सुन दीदी सुन। सुन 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 दीदी तेरे लिए एक रिश्ता आया।